हेलो फ्रेंड्स, एबीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं जो आपके लिए टॉपिक लेके आया हूँ वो है आरएफ कनेक्टर। आरएफ कनेक्टर को हम कैसे चेंज करेंगे, आज मैं आपको ये चीज़ सिखाऊंगा कि हम आरएफ कनेक्टर को कैसे चेंज करते हैं। बहुत से जो हमारे टेक्नीशियन हैं जो मार्केट में काम कर रहे हैं वो आरएफ कनेक्टर चेंज नहीं कर पाते हैं। वो क्या करते हैं, आरएफ कनेक्टर पर जंपर लगा देते हैं, तो जंपर से हमारे जो है नेटवर्क जो है वो थोड़े लो आते हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा कस्टमर को इशू होता है। तो मैं और बहुत से टेक्नीशियन भाई से आरएफ कनेक्टर लग भी नहीं पाता है, ये इसको जला देते हैं या ख़राब कर देते हैं। तो मैं आज आपको आरएफ कनेक्टर लगाना सिखाऊंगा। आरएफ कनेक्टर को हम किस ढंग से, सही ढंग से, क्या उसका वे है आरएफ कनेक्टर का निकालने का, सही वे बताऊंगा आरएफ कनेक्टर का, और आरएफ कनेक्टर को हम किस वे से लगाएंगे। तो सही, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो हम ये जो आरएफ कनेक्टर आप देख रहे हैं, इस आरएफ कनेक्टर पर सबसे पहले हम, ये मेरा आरएफ कनेक्टर है, तो इस पर हम सबसे पहले हल्का सा इस पर फ्लक्स लगाएंगे। तो मैंने अपने आरएफ कनेक्टर पर, देखिए आरएफ कनेक्टर पर अपना फ्लक्स लगा लिया है, और मैं अपनी क्यूक की 857 DW SMD का यूज़ कर रहा हूँ। तो इस पर मैंने अपनी हीट को 300 पे सेट करके रखा हुआ है। तो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इस पर जो है हल्का सा पहले अपना वो लगा लेता हूँ, थोड़ा सा इस पर अपनी आयरन से हल्की सी फ्लक्स लगा लेता हूँ। तो मैं इसके ऊपर हल्का सा ये PPD का पेस्ट यूज़ करता हूँ पहले, इसे ये सही वे से बाहर निकल जाए। ठीक है, ये मैं PPD लगा रहा हूँ। ठीक है, तो ये इसे थोड़ा इस पर सोल्डर का यूज़ कर रहा हूँ कि थोड़ा इस पर नया सोल्डर लग जाए और ये ठीक ढंग से बाहर आ जाए। ठीक है, इस तरीके से। इस वे में ठीक है। तो अब मैं इस पर थोड़ा सा SMD चलाता हूँ, SMD का यूज़ करता हूँ इसके ऊपर मैं। इसको क्या हो गया, तो मैं इसके ऊपर SMD का यूज़ करता हूँ अब। तो इसकी मैंने हीट को 300 पे सेट कर लिया है। ठीक है, और एयर बंद है। तो मैं अब इसको देखता हूँ, निकालने की कोशिश करता हूँ, देखा जाऊँ आता हूँ आपको। तो इस तरीके से देखिए, मैं इस पर हीट मारूँगा, अपने हाथ को हिलने नहीं दूँगा बिल्कुल भी। अगर मैंने इस पर जो है इसको स्टॉप कर दिया तो ये कनेक्टर जल जाएगा, फिर हमें इसको कनेक्टर को नया लगाना पड़ जाएगा। मैं इसका सही वे पे बता रहा हूँ आपको, किस वे से ये एकदम हमारा परफेक्टली जो है बाहर आ जाएगा आरएफ कनेक्टर एकदम सही वे से। तो थोड़ा सा इसको भी और प्रॉपर हीट देना पड़ेगा। अभी ये मेल्ट हो रहा है, देखो हिल रहा है। इसको थोड़ा सा और मूव करते हूँ, अब हिल रहा है, अभी भी बाहर आ जाएगा अभी ये। अभी देखते हैं, ये देखिए किस वे से एकदम सही वे से मैंने इसे बाहर निकाल दिया। देखिए बिल्कुल भी जला नहीं है, और ना ही टूटा है ना ही जला है। अब मैं इसी आरएफ कनेक्टरों को आपको अपनी इस पे लगा के दिखाऊंगा। तो मुझे क्या करना होगा, पहले इसको जो इस पर जो पुराना सोल्डर लगा हुआ है इसे साफ़ करना पड़ेगा। तो मैं इसके ऊपर पहले थोड़ा सा अपना फ्लक्स का यूज़ करता हूँ, और फिर अपनी आयरन से मैं टी सोल्डर वायर की हेल्प से इसके जो एक्स्ट्रा सोल्डर है जो इसका यूज़ करा हुआ, इसको बिल्कुल मैं क्लीन कर दूँगा इस वे में। ये देखिए मैंने इसका जो है सोल्डर सारा क्लीन कर दिया है। ठीक है, अब मैं इसके ऊपर 138 PPD का यूज़ करता हूँ, हल्की सी इसके ऊपर अपनी 138 PPD लगाता हूँ। ठीक है, तो PPD लगाने से क्या होगा कि जब हम इसको, मैं इसके ऊपर लगाऊंगा तो ये ठीक वे में जो है अपना कनेक्टर लग जाएगा। तो मैं इस पर हल्की सी PPD लगाई है मैंने इसके ऊपर। ठीक है, अब मैं जो है इसको आयरन की हेल्प से PPD को, थोड़ी PPD हल्की सी साफ़ करते हैं, इस पर 1 मिनट क्लीन कर लेते हैं। ठीक है, अब जो है थोड़ा हल्की हल्की लगाते हैं, एक्स्ट्रा लग गई थी PPD हमारी।
तो इस पर मैं हल्की सी पीपीडी लगाता हूँ। तो इस पर में ये देखिए, ताकि ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अपनी आयरन की हेल्प से इस पीपीडी को सारे चारों कोनों में इसके फैला दूँगा इस तरीके से। ये देखिए, ये इस वे में, ठीक है। मैंने इस पे नया शोल्डर जो है लगा दिया है। अब इसके ऊपर हल्का सा मैं फ्लक्स डालूँगा। इससे मैंने ये हल्का सा ऊपर इसके फ्लक्स डालता हूँ, ठीक है। और अपने जो है आरएफ कनेक्टर जो है मेरा, ये आरएफ कनेक्टर को उठाकर मैं इसके ऊपर जो है लगाऊंगा। तो मैं अपना आरएफ कनेक्टर को जो है, आरएफ कनेक्टर कहाँ चला गया, आरएफ कनेक्टर को लगाऊंगा। तो ये रहा मेरा आरएफ कनेक्टर। तो मैं इसी आरएफ कनेक्टर को जो है, ये आरएफ कनेक्टर को जो है, आरएफ कनेक्टर को इस पर मैं लगा दूंगा। देखो कैसे रिप्लेस करता हूँ मैं इसमें आरएफ कनेक्टर को। तो ये कनेक्टर लिया मैंने, इस कनेक्टर को जो है इस वे में मैंने रखा, ठीक है। ये इस वे में मैंने रखा अपने आरएफ कनेक्टर को, ठीक है। और अब मैं इसके ऊपर एसएमडी की हेल्प से, हीट से इसको जो है ऊपर हीट दूंगा। देखिए इस तरीके से थोड़ी एयर बंद कर देते हैं, ठीक। और इसको देखो, ये देखिए, ये मेरा जो है आरएफ कनेक्टर जो है लग गया, ठीक है जी। देखिए मेरा आरएफ कनेक्टर ये लग गया, ठीक है। और इसको अब मैं हल्का सा जो है शोल्डर लगा देता हूँ इसके ऊपर, इस वे में। देखिए ये हल्का सा शोल्डर लिया और इसके ऊपर ये शोल्डर इस तरीके से शोल्डर लगा देता हूँ, ताकि जो लूज़ कनेक्टिविटी होगी तो लूज़ ना रह जाए, ठीक है। और इधर से हल्का सा शोल्डर, ठीक है, इधर से इस वे में, इस वे में, ठीक है। और इधर से देखिए इस वे में जो है मेरा आरएफ कनेक्टर का जो है शोल्डर मैंने इस पर लगा दिया, ठीक है। देखिए आरएफ कनेक्टर मेरा लग चुका है। अब हल्का सा ब्रश लेके इसको हम अब हल्का सा क्लीन कर लेंगे। तो बिल्कुल आपको देखो, मैं आपको दिखाता हूँ एकदम क्लीन करके, ठीक है। तो देखिए ये मेरा जो है क्लीन हो गया, ठीक है। देखिए आरएफ कनेक्टर मेरा लग गया। देखो कोई भी इसको नुकसान नहीं हुआ, आरएफ कनेक्टर हल्का सा जला भी नहीं है। आप देखिए कोई हल्का सा जला भी नहीं है, मेरा एकदम बढ़िया वे में आरएफ कनेक्टर लग गया है, ठीक है। तो इस तरीके के काम आपको सीखने के लिए एबीसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना पड़ेगा। मैं आपको ऐसी छोटी छोटी चीज़ें जो है, जो हमारे टेक्नीशियन भाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो मैं आपको ये सब चीज़ें सिखाऊंगा कि हम इसको कैसे जो है लगाते हैं। जैसे डिस्प्ले कनेक्टर हो गया या प्लास्टिक के जो भी कनेक्टर होते हैं उनको हम कैसे निकालते हैं, कैसे चेंज करते हैं। तो ये सब मैं डीप नॉलेज दूंगा। अगर आप सर्किट डायग्राम की डीप नॉलेज लेना चाहते हैं तो मैं आपको सर्किट डायग्राम की डीप नॉलेज दूंगा, ठीक है। तो आप एबीसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप सर्किट डायग्राम की डीप नॉलेज चाहते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसके